अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज की वीडियो मैं आप लोगों के साथ कुकिंग वाली शेयर करने वाली नहीं हूँ, क्योंकि आज मैं बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं मैं भी शेयर करूँ, क्योंकि मेरे बच्चे बहुत जिद कर रहे हैं। तो इसलिए चलिए दिखाते हैं कि कैसे मैं भी ये वीडियो शेयर करूँ। और आप लोगों को अगर पसंद आए तो लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।